हाँ बना दिए हम लोगों ने भी बिस्किट खिला दिए भैया उनको। नहीं बिस्किट नहीं खिलाना हैं? नहीं मीठे नहीं दिए, वो मारी गोल्ड फीके रहते हैं ना, वो दिए हम लोगों ने। बिस्किट खिलाना नहीं इनको अभी खुशबू होती है उनको नहीं मीठे से मालूम, मीठे से होती है, मीठे बिस्किट से मारी गोल्ड ये बड़ा लगता है मीठे नहीं ये रहते। ये गा थोड़े बड़े हो जाएंगे निकल जाएंगे अभी क्या छोटे